तो गैस पबजी मोबाइल ने कुछ ग्लिच फिक्स की है, तो उसका आपको सामने नोट आ जाएगा। तो मैं आपको बता दूंगा कौन से ग्लिच पबजी मोबाइल ने फिक्स किए। तो यहाँ पे टाइम लिमिटेड जाने के बाद आप यहाँ पे न्यू फिक्स नाम का दिखेगा, वहाँ पे आप जाओगे तो यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ होगा। तो यहाँ पे जिससे पूरे 14 ग्लिच पूरे फिक्स किए हैं। तो लोग ने स्टार्टिंग में लिखा है डियर प्लेयर। तो यहाँ पे लोग ने लिखा है कि गाइस 0.16.0 अपडेट के बाद हमें बहुत सारे फीडबैक आया कि भाई बहुत सारे ग्लिचेस आ गए हैं। तो ग्लिचेस है जो पबजी मोबाइल ने फिक्स की, तो मैं आपको बताता हूँ क्या है। तो गाइस पहला तो है गाइस कि हम अभी स्पॉन आइलैंड में जाते हैं तो एंग्री बर्ड का वो टावर बना रहता है। तो गाइस अभी वो टावर फोड़ते हैं तो भाई कितनी नॉइस आती है। मैं तो भाई बंद ही कर देता हूँ क्योंकि बहुत नॉइस आती है, बहुत इरिटेटेड होता है मेरे को। तो यार ये भी पबजी मोबाइल ने फिक्स कर लिया। अभी आपको लो वॉइस आएगी। और सेकंड वाले पे गाइस पेलोड मोड के अंदर रिस्पॉनिंग का व्हीकल का भी फिक्स हो चुका है। जो 0.16.0 अपडेट के बाद जो भी बंदे लोग पेलोड खेले होंगे उनको पता होगा कि ये क्या है। तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे थर्ड नंबर पे लिखा है कि फायर अटैचमेंट। जब गाइस टीडीएम में जैसे आपको पता है कि पूरा लोड आउट हो चुका है, हमें गन ऐड करनी पड़ती है। तो गाइस उसके अंदर अटैचमेंट बरोबर आते नहीं थे, मतलब हम लोड तो करते थे अटैचमेंट लेकिन टीडीएम के अंदर बताते नहीं थे। तो वो वाला ग्लिच फिक्स हो चुका है। और फोर्थ वाले के अंदर देख सकते हैं कि टीडीएम मैच का जो रिजल्ट आता था वो आपको कैरियर रिजल्ट में कोई कोई बार नहीं देखने को मिलता था। तो ये भी चौथा नंबर भी फिक्स हो चुका है, मतलब चौथा नंबर पे जो लिखा है उसका ग्लिच फिक्स हो चुका है। और पांचवें नंबर पे गैस लिखा है कि गैस अगर कोई इवेंट आता था तो हम उसे टैप करते थे तो कोई कोई बार ओपन नहीं होता था। तो ऐसा ही कुछ पांचवें नंबर पे लिखा है कि वो भी ग्लिच फिक्स हो चुका है। और यहाँ पे 6 नंबर पे आपको पता है कि अभी थ्रोएबल आइटम आप फेंकते थे, मतलब ग्रेनेड वेनेड फेंकते तो अचानक छूट जाता था, मतलब हम अपन छोड़ते भी नहीं थे ग्रेनेड को तो भी वो अचानक छूट जाता था। तो इस तरह से अपने टीममेट भी बहुत बार नॉक हो जाते थे। तो ये वाला भी ग्लिच फिक्स हो चुका है। तो सातवें नंबर पे जाते तो क्या, सातवें नंबर पे लिखा है कि कस्टमाइज सेटिंग का कुछ लिखा है। तो यहाँ पे ऐसा लिखा है कि गाइस अपडेट के पहले जो हमारा जो कंट्रोल रहता है ना वो पूरा चेंज हो जाता है, मतलब अपडेट के बाद पूरा पूरा चेंज हो जाता है। तो ऐसा अभी नहीं होगा, उसको भी फिक्स किया गया है। और आठवें नंबर पे लिखा है अगर आपको अभी 0.16 अपडेट के बाद आपको पता हो तो आपको टैप का बटन आता है ना, अपने इनवाइट करते अपने फ्रेंड्स को, उस पर आप टैप करते तो टैप होता नहीं था। तो मेरे को लगा था मेरी डिस्प्ले गया है, मेरे को ऐसा लगता था तो मैं मोबाइल उल्टा करके उसे टैप करता था। लेकिन अभी मेरे को भी पता चल गया है कि ग्लिच था। तो अपन फ्रेंड को टैप करते थे तो यहाँ पे दिखता है व्हेन द फ्रेंड इनविटेशन पैनल ऑन द लेफ्ट कुड नॉट बी टैपेड, मतलब टैप होता ही नहीं था। तो ये वाला ग्लिच फिक्स हो चुका है। मेरे को तो लगा मेरे मोबाइल में कुछ शॉर्ट हो गए लेकिन कोई ग्लिच था। तो यहाँ पे जैसे 9 पे लिखा है कि जो रेक गेयर न्यू मोड आया है उसके अंदर टाइम स्पॉनिंग का ग्लिच फिक्स हो चुका है। ये मेरे को नहीं पता है क्या है रिस्पॉन्डिंग टाइम फॉर व्हीकल इन रेगर, ये मेरे को सही से नहीं पता। और यहाँ पे यार और एक है रेगा घेर के अंदर एक चेंज का सीट का आता था गाइस, राइट हैंड साइड पे आपको चेंज सीट कर सकते थे। तो गाइस उसका भी ग्लिच फिक्स हो चुका है, मतलब आप चेंज सीट का ऑप्शन आता था तो वो बंदे के पास जाता नहीं था, जो भी अपना टीममेट था तो चेंज नहीं कर पाता था। तो ऐसा ही कुछ फिक्स हो चुका है रेगा घेर के अंदर, जिसमें आप सीट चेंज नहीं कर पाते थे, वो फिक्स हो चुका है। और 11वें नंबर पे आप देख सकते हैं तो यहाँ पे जॉयस्टिक का कुछ लिखा है। तो गाइस रेगा गेयर के अंदर आप जॉयस्टिक से मतलब करते होते तो कुछ आइटम्स आते थे, मतलब आप मर जाते थे तो गाइस कुछ आइटम आते थे ना कि आपको कौन सी गन चाहिए कौन सी व्हीकल चाहिए। तो कोई कोई बार नहीं आता था गाइस कि कौन सी गाड़ी चाहिए कौन सी गन से आपको शूट करना है, वो सब नहीं आता था। तो अभी वो भी फिक्स हो चुका है। और यहाँ पे 12 नंबर का मेरे को ऑर्नामेंट का कुछ समझ ना रहे तो पता नहीं क्या है ये, कि ऑर्नामेंट डिसमेंटलिंग टैप एंड इन डिस्प्ले सीरो, ये वाला मेरे को पॉइंट समझ में नहीं आया है। तो आपको कमेंट में बता दीजिएगा क्या है ये, मेरे को अच्छी तरह से समझ में नहीं आया है। और 13 में लिखा है कि फिक्सेड रिस्पॉन्सिबल ऑफ एड बैनर। तो यहाँ पे कुछ ऐड का भी लिखा है। और यहाँ पे वेरियस लोकेशनल लोकलाइजेशन इश्यू, यहाँ पे कुछ छोटे बड़े ग्लिचेस फिक्स कर दिए। आपको कौन सा ग्लिच अच्छा लगा है जो फिक्स हो चुका है? गाइस मेरे को तो नेट वाला बहुत अच्छा लगा, क्योंकि अभी नेट अभी हाथ में ही रहेगा, मतलब दूध कुक करके आराम से हम फेंक सकते हैं। नहीं तो डायरेक्ट पूरा चले जाता था। अपने टीममेट को मैं 2-3 बार तो ऐसे ही नॉक कर दिया हूँ, क्योंकि मैं फिर बोलता था भाई यार गलती से छूट गया ग्लिच है। ऐसा ही कुछ होता है। आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ कि कौन सा ग्लिच आपको अच्छा लगा जो फिक्स हो चुका है। तो ये इस वीडियो के अंदर जो आपको न्यू फिक्सिस आई है वो सब आपको एक्सप्लेन किया क्या है पॉइंट। तो यार वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।